हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज देखिए फ्रेंड्स, किसी ने मुझे एक लेजेंड्स जो कार वैन जो बोलता है, जो गाना सुनने के लिए जो सारे गाँव पा का है, देखो। तो ये मेरे पास आया है रिपेयर होने के लिए। तो मैंने लेना नहीं चाहा था, तो ज़बरदस्ती किया, तो मना नहीं कर पाया। तो मेरे पास आया है। तो इसका जो प्रॉब्लम है, मैं जब इसको ऑन करता हूँ साउंड इसका ठीक से नहीं होता, साउंड में दिक्कत है। ठीक है, देखो मैंने इसका खोल कर रखा है। इसका सर्किट बोर्ड है, इधर एक सर्किट बोर्ड है, इधर एक है, आप देख सकते हो। तो इसको मैं इधर से पावर ऑन करता हूँ। देखो ये ऑन हुआ है, पावर देखो अभी तक नहीं हुआ। इसका बैटरी पे चार्ज नहीं है, तो मैं इसको लगा लेता हूँ। लगाने के बाद ऑन करता हूँ। ऑन हो चुका है। देखो कैनवास सारे गामा में चल रही है। ये देखो, इसका जो प्रॉब्लम है, ये जो आईसी है, जो एम्पलीफायर आईसी, ये बहुत हीट हो रही है। तो मैंने इसको दिखा देता हूँ एक बार। ये जो हीट हो रही है ज़्यादा बहुत, हीट होने की वजह से आईसी इसका स्मोक उठ रही है। देखो ऐसी हीट हो रही है, तो इसके वजह से हमारा जो प्रॉब्लम हो रही है। तो इसीलिए एम्पलीफायर आईसी ओवर हीट होता है, तो इसीलिए आवाज़ में थोड़ा प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये आईसी हटा के हमने अभी जो सोच रखा है, जो करूँगा, जो मार्केट में मिलता है सबसे कम दाम में, वही इसमें यूज़ करूँगा। ठीक है, तो मैंने उसको पहले से चेक करके रखा, वो इस्तेमाल करके भी। तो वो मेरे पास ऑलरेडी मैंने देखो इसको रेडी करके रखा है। ये छोटा 3 वाट का जो एम्पलीफायर है, PAM8403 जो मॉडल है एम्पली का। तो ये 5 वोल्ट में चलता है। दोनों 3 वाट का जो स्पीकर है वो चल जाती है। तो इसको इधर यूज़ करूँगा इस आईसी के हटाने के बाद। ठीक है, ये वायरलेस में चलता है, कोई बात नहीं, वो चालू है। तो मैं कर करूँगा, इसको ऑफ करूँगा। ऑफ कर देने के बाद हमको कनेक्शन करना है। ठीक है, तो इसको हटा दो। इसका बैटरी का कनेक्शन हटा लेते हैं एक बार, और इधर इसका भी हटा देते हैं। तो इस आईसी का जो मॉडल नंबर देके नेट में सर्च किया, तो इसका कोई डाटा शीट मुझे नहीं मिला। तो कोई बात नहीं, डाटा शीट नहीं मिला तो क्या करूँ, कोई बात नहीं। मैंने सोचा इसमें यूज़ करूँगा। तो इसका पहले स्पीकर का कनेक्शन भी खोल लेते हैं एक बार। खोल लिया इधर। अभी क्या इस आईसी को हटाना है। तो हटाना है तो इस आईसी को इधर से हटाना है। तो मैं आपको एक बार इधर माइक्रोस्कोप में दिखा देता हूँ। जो आईसी है, ये आईसी मार्केट में ठीक से मिलता नहीं है। तो ठीक है, मैं इसको पहले हटा दूँगा। हटा देने के बाद मैं इसका पूरा कनेक्शन करूँगा। ठीक है, तो अब देखते रहिए। मैं ना इसका ब्लोअर ले लेता हूँ। ब्लोअर को थोड़ा सा हीट अप होने का चाहिए, नहीं तो काम नहीं बनेगा। तो मेरा ब्लोअर ऑलरेडी हीट हुआ है। अब इसका उठाने का प्रोसेस चालू कर देता हूँ।
इसमें इस हटाना है पूरा इसी को। देखो मैंने इसको इसी को रख दिया। रखने के बाद हमको देखना है इसमें 5 वोल्ट का कनेक्शन कौन से वाला है, ठीक है। तो ये देखो मैंने इसका कनेक्शन देखना है तो मल्टीमीटर लो सामने। इधर मल्टीमीटर बाजार मोल्टेज में रखा है, तो एक प्रो इधर 5 वोल्ट का कनेक्शन में रख लेता हूँ। रखने के बाद इधर ट्रेस करेंगे, देखो ठीक है। 5 वोल्ट का कनेक्शन इधर कोने में है, और इधर जहाँ से भी ग्राउंड मिल जाएगा ग्राउंड दे दूंगा, बस इतने से ही चल जाएगा। एक काम करता हूँ, मेरा कनेक्शन में अभी रेडी कर देता हूँ, ठीक है। देखो हमारा इधर सब लिखा है, इधर देखो इधर का है 5 वोल्ट का, देखो लिखा है 5 वोल्ट और ग्राउंड, इस दोनों को मैं 5 वोल्ट का कनेक्शन कर देता हूँ, ठीक है। तो 5 वोल्ट का जो कनेक्शन है मेरा इधर होगा, ठीक है। थोड़ा सा बीच को क्लीन कर लेता हूँ। थोड़ा सा शोल्डर वायर चाहिए, इधर थोड़ा सा कम है। अभी मैं इसका 5 वोल्ट का कनेक्शन कर देता हूँ, हो चुका है। अब इसका ग्राउंड दे देता हूँ, देखो ग्राउंड यूएसबी के जो पास है, दे दिया। देखो इसका ग्राउंड भी दे दिया। अब क्या करना है, देखो पहले इसका स्पीकर का कनेक्शन कर देता हूँ, और देखो तब आएगा मज़ा। स्पीकर का कनेक्शन थोड़ा देख लो, इधर इसका माइनस और इधर इसका प्लस। दो कनेक्शन हो चुका है स्पीकर का, ठीक है। अभी देखो इसका जो कनेक्शन है, मैं इसको चालू करके एक बार दिखा देता हूँ, नहीं तो आपको समझ नहीं आएगा। मैं एक बार इसको चालू कर देता हूँ। बस इसका आगे कनेक्शन लगाना है। कनेक्शन लगा दिया, अभी इधर इसका कनेक्शन दिया, देने के बाद इसको अभी चालू करते हो। देखो इसमें ऑन हो चुका है। अभी इधर दोनों है, एक लेफ्ट का एक राइट का, तो मैंने किस पर दिया, लेफ्ट का। इस लेफ्ट का कनेक्शन देखो, मैं इधर टच करूँगा, मैं इधर टच करूँगा तो इसका गाना बजना शुरू हो जाएगा। तो अब ये बजना चाहिए, अब क्यों नहीं बज रही है तो देखना, एक बार कान को चेंज कर देता हूँ।
तो मैंने जो सोच लिया वही हो सकता है। इसका एक ग्राउंड भी चाहिए था, तो ग्राउंड नहीं मिल रही है मुझे लगता है। तो एक बार मैं काम करता हूँ, इसका पहले कनेक्शन कर लेता हूँ। कनेक्शन करने के बाद तो इसमें साउंड ऑफ हो चुका है। अभी लगता है इसका चार्ज वगैरह नहीं है। हाँ, इसका चार्ज नहीं था। मैं इसका ब्लूटूथ कनेक्शन करके देख लेता हूँ। साउंड तो आ चुका है। इसका साउंड तो नहीं आ रही है। क्या हुआ इसमें, कौन जानता है। देखो, इसका साउंड अभी आ चुका है। ज़्यादा टाइम नहीं चला सकता हूँ तो मेरा वीडियो में कॉपीराइट आ सकता है, तो इसीलिए मैंने सुना दिया। साउंड हो रही है अभी। एक बार इसका कैनवास में क्लिक करता हूँ, देखता हूँ। कैनवास का पेन ड्राइव में कुछ गड़बड़ी हो सकता है। इसका कैनवास में नहीं आ रही है साउंड। इस कैनवास का पेन ड्राइव में कुछ गड़बड़ हो सकता है। मैं दोबारा ब्लूटूथ में देता हूँ। देखो, साउंड आ रही है, मतलब है सक्सेस हो चुका है। तो इसका जो कार वैन था तो मैंने सक्सेसफुल रिपेयर कर दिया। कार वैन मिनी है, तो इसमें जितना आसान था मैंने करके दिखा दिया। वीडियो अच्छा लगा तो थोड़ा सा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कराना। ठीक है, बाय बाय। आज के लिए इतना था। दोबारा दूसरा वीडियो के लिए मैं आपके साथ ज़रूर आऊँगा।